अगर तुम एक क्यूरियस टीन हो तो जरूर तुमने ये सोचा होगा, ये हिकअप्स क्या होते हैं। चलो इसे 30 सेकंड्स में समझ लेते हैं। रेडी? देखो, तुम्हारे लंग्स के नीचे एक मसल होता है, डायाफ्रागम। कभी कभी ये बिगड़ जाता है और अचानक कॉन्ट्रैक्ट करता है। इससे तुम्हारी सांस अंदर की तरफ खींच जाती है और तुम्हारे वोकल कॉर्ड्स हिक करते हैं। ज्यादा खाना, फिजी ड्रिंक्स पीना या ज्यादा एक्साइटेड होना भी हिकअप्स ला सकता है। अक्सर ये अपने आप चले जाते हैं, लेकिन अगर ज्यादा देर तक रहे तो डॉक्टर को बताना। कभी पब्लिक में हिकअप्स आए हैं? कमेंट्स में बताओ। और ऐसे ही कूल साइंस फैक्ट्स के लिए लाइक और सब्सक्राइब करो।